हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल चतुर्वेदी फार्मेसी में। मित्रों, आज हम एक सिरप की बात करेंगे जिसका नाम है डेरिफाइलिन डीएक्स। आप देखें, यह एक प्रकार का एंटी एलर्जी, एंटी टिश्यू और ड्राई कफ सिरप के लिए बहुत ही बेहतरीन सिरप है, जिसका प्रयोग आप सूखी खांसी, गले में खराश, नाक से पानी आना, आँख से पानी आने में कर सकते हैं। यह जाइडस का बहुत ही बढ़िया कफ सिरप है। इसका प्रयोग आप सूखी खांसी, एलर्जी में, नाक से पानी आने पर कर सकते हैं। इसका नाम डेरिफाइलिन डीएक्स है। इसका प्रयोग आप तब करें जब आपको ऐसा लग रहा है कि कफ जम गया है, गले में खराश बन रही है, सूखी खांसी आ रही, इसमें आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसका नाम डेरिफाइलिन डीएक्स है। इसका प्रयोग आप अवश्य कर सकते हैं। जाइडस फार्मास्यूटिकल